सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube चैनल मेक लाइफ इजी को और बेल आइकन को दबाइए ज़िंदगी बदल देने वाले वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल मेक लाइफ इजी में। आज की वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बताने जा रहा हूं जो हमें सर्दियों में ज़रूर खानी चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। I've been so alone ever since I left the tribe. That's just how it goes, guess I like the lonely vibe. बाजरा ही एक ऐसा अनाज है जो सर्दी में शरीर को सबसे ज़्यादा गर्मी देता है। सर्दी में बाजरे की रोटी बनाकर खाएं। बच्चों को बाजरे की रोटी जरूर बनाकर खिलानी चाहिए। इसमें कई स्वास्थ्यवर्धक गुण होते हैं। दूसरे अनाजों की तुलना में बाजरे में प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है। बादाम कई गुणों से भरपूर होते हैं। इसका नियमित सेवन अनेक बीमारियों के बचाव में मददगार है। अक्सर माना जाता है कि बादाम खाने से याददाश्त शक्ति बढ़ती है, लेकिन ये याददाश्त बढ़ाने के साथ साथ कई रोगों से हमारी रक्षा करता है। इसके सेवन से कब्ज की समस्या दूर होती है, जो सर्दियों में सबसे बड़ी दिक्कत है। बादाम में डायबिटीज़ को नियंत्रण करने का गुण होता है। इसमें विटामिन ई भी भरपूर मात्रा में होता है। रोजाना के खाने में अदरक शामिल करके बहुत सी छोटी बड़ी बीमारियों से बचा जा सकता है। सर्दियों में इसका किसी भी तरह से सेवन करना बहुत लाभदायक है। इससे शरीर को गर्मी मिलती है और पाचन तंत्र भी ठीक रहता है। शरीर को स्वस्थ और निरोग बनाए रखने के लिए शहद को आयुर्वेद में अमृत माना गया है। यूँ तो हर मौसम में ही शहद का उपयोग लाभकारी होता है, लेकिन सर्दी में शहद का सेवन अति उत्तम है। शरीर को सर्दी से बचाने के साथ साथ शहद पाचन तंत्र और इम्यून सिस्टम के लिए भी बहुत लाभकारी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें। अगली बार मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। धन्यवाद।